ये से सीधा निकल लेंगे। ये है हरिका, पीछे गया मोजो जोजो, और ये है रवि, पर इसकी सारी हरकतें शनि की है। सो ये शनि अन्ना, याद रख ले इसकी शक्ल। और ये है मोनिका डार्लिंग। तो अब जो रिवर था दैट इज़ वेलिंगडन बाबा समाधि। मैं इस समाधि में जब भी आती हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है। वहाँ से बाहर आने के बाद ऐसा लगता है किसी ने प्यारा सा हक दे दिया है। एक्चुअली स्पिरिचुअलिटी में आने के बाद समाधि का महत्व पता चला है मुझे, एंड इट्स वेरी ब्यूटीफुल। ये मेरी सेकंड समाधि है जो मैंने विज़िट की है। फर्स्ट मैंने मुंबई में एक आश्रम में की थी। अभी हम जा रहे हैं मड़बात लेने। ईशा में आने के बाद एक तो चीज़ है, मेरे अंदर एक छोटा सा प्यारा सा छुपा हुआ बच्चा, वो कूद के बाहर आ चुका है। उसे हर जगह कूदना है, घूमना है, बटरफ्लाई जैसे हर जगह उड़ना है। तो डेफिनेटली ये बहुत बड़ा चेंज आ चुका है एंड आई एम रियली एंजॉयिंग इट। मैं हर जगह बच्चों जैसी रहती हूँ, बच्चों जैसी घूमती हूँ, कुछ सोचती नहीं, बस अपनी जहाँ मर्जी होती है कूदती रहती हूँ बिना कुछ सोचे समझे, एंड बहुत मज़े करती हूँ। लाइक जेन्युइनली बहुत जॉय अंदर आ चुका है आफ्टर ऑल दिस प्रोग्राम्स एंड मेडिटेशन एंड ऑफ कोर्स योगा। दिनों बाद आश्रम के बाहर स्नीक आउट किया और इतना मज़ा आया। सुबह बहुत ठंडी लग रही है अभी भी, पर बहुत मज़ा आया आज ये स्ट्रीम एक्सप्लोर करके, है ना। मड बाथ भी लिया, ओहो हो।
बाद हमने पूरा वहाँ पे कीचड़ बनाया हम लोगों ने स्पेशली, और पूरा मड़वा दिया। यार एक्चुअली ऐसे सारे ना एडवेंचर करना मुझे मुंबई में बहुत पसंद था, पर कोई मिलता ही नहीं था मेरे साथ मेरे जैसा पागल। यहाँ पे सारे मेरे जैसे पागल है और इतना मजा आता है उन लोग के साथ मुझे आने में। I'm really grateful for all the small moments in my life. ज़िंदगी में अब इतने प्यारे से दोस्त मिले, हमेशा इतने प्यारे, पर आई गेस हमारे लिमिटेशंस बहुत हावी होते थे सारे एक्सपीरियंस पे। पर अभी ऐसा है ना कि सब पे इतना प्यार आता है, सब पे इतना प्यार आता है, भले लिमिटेशंस के साथ हो, बट स्टिल I'm enjoying every moment of my life. I'm really grateful for all those people who were with me, जो अभी भी है और हमेशा रहेंगे मेरे साथ, जो मेरे साथ पहले भी थे। I'm really grateful for all those friendships, all those people. Because of you, I'm here. My mom, dad, my cousins, my sister, every one of you. Love them so much. And उन्हीं की वजह से मैं आज ये सब एक्सपीरियंस कर पा रही हूँ, उन्हीं की वजह से मैं आज ये सब कर पा रही हूँ, इतना जॉयफुल रह पा रही हूँ। So I'm really grateful for your presence, everyone. I love you. अब हम लोग जा रहे हैं लकड़ी से क्रिकेट खेलने। हाँ मैंने इससे बहुत दूर मारा था। तो 27 को जा रहा है ना। इतना सा क्या लगेगा अभी तेरे को? और ये चाय से एंड हो रहा है हमारा पिकनिक। ओके, बैक टू आश्रम। अब जा रहे हैं वापस काम करने। एंड सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। शंभो।